Planet Bollywood. सोनम क्यों बार बार अपने बयान से पलट जाती है? कुछ दिन बीते हैं सोनम को ये स्टेटमेंट दिए हुए कि अनलाइक दीपिका वो कभी अपने हॉलीवुड प्रोजेक्ट को हाइड नहीं करेंगी। लेकिन ये क्या, सोनम तो फिलहाल यूएस में ही जाकर बैठ गई हैं और सोर्सेस के अकॉर्डिंग मंथ एंड तक वहीं रहने वाली हैं ताकि प्रियंका और दीपिका को कंपटीशन दे सके। इंटरेस्टिंगली इसके बारे में इंडिया में किसी को पता नहीं था। साफ है सोनम फिर अपनी बात से पीछे हट गई हैं। दीपिका पर कमेंट करने के बाद अब सोनम भी तो वही कर रही हैं जो दीपिका कर चुकी है। यानी सोनम की आदत है कि टेढ़े मेढ़े कमेंट्स करने के बाद उनसे मुकर जाना और फिर ये कहना कि उन्हें मिसअंडरस्टैंड किया जाता है। अब सवाल ये है कि सोनम को ही क्यों लगता है कि हर बार उनके दिए स्टेटमेंट्स को किया जाता है मिसकोट। आखिर सोनम को चाहिए क्या? वैसे तो सोनम आए दिन ऐसे स्टेटमेंट्स देती रहती हैं जिनको लेकर कंट्रोवर्सी खड़ी हो जाती है। इनफैक्ट सोनम तो अपनी मोटर माउथ इमेज की वजह से ही ज्यादा फेमस हैं और न्यूज में बनी रहती हैं। लेटेस्ट उन्होंने शाहरुख पर कमेंट करते हुए साफ कहा था कि वो तो शाहरुख के साथ काम करने के लिए तैयार हैं, जिसके लिए शी रीच्ड आउट टू शाहरुख एज वेल बट शी नेवर गॉट द अपॉर्चुनिटी। लेकिन शायद शाहरुख खुद ही उनके साथ काम नहीं करना चाहते हैं। अब मोटर माउथ सोनम को जो कहना था वो तो उन्होंने कह दिया और एक बार नहीं सोचा कि इसके बाद क्या हो सकता है या होगा। लेकिन सोनम जैसी एक्ट्रेस ने ये बात कही थी तो जाहिर सी बात है कि हर जगह ये खबर आग की तरह फैल गई, जिसके बाद शाहरुख ने उन्हें कॉल किया। और फिर क्या था, इस कंट्रोवर्सी को शांत करने के लिए सोनम ने अपने इस बयान को चेंज कर दिया और दूसरे ही दिन सोनम ने ये कह दिया कि उनके शाहरुख पर किए गए कमेंट को मिस इंटरप्रेट किया गया है। सोनम के अकॉर्डिंग शी सेड, I would have loved to work with him when he wants to. I have just not had the opportunity. He is in a unique position where he takes the calls. Sonam further stated, yes, a lot of calls are taken by directors and I only work with those directors who take that call. So, all I said was that I will work with him when he wants to and whenever there is a role and an opportunity. But whatever I said was misinterpreted. सोनम ने शाहरुख पर किए हुए अपने बयान को लेकर इतना फस क्रिएट कर दिया। यही नहीं, अपने भाई हर्षवर्धन को भी सोनम कुछ दिन पहले तक जमकर प्रमोट कर रही थी, लेकिन अब हर्षवर्धन पर बात तक नहीं करनी है उन्हें। सोनम के इतने सारे बदलते और कंफ्यूजिंग स्टेटमेंट्स के बाद कहीं न कहीं सोनम की हिपोक्रेसी एक्सपोज होती दिख रही है। ब्यूरो रिपोर्ट, ज़ूम, मुंबई। For all the Garma Garam Bollywood gossip news and more, download the Zoom app now.